मेरे का जो हम लोग टीचर रिक्रूटमेंट को लेके जो हम लोग जो है कैंसिलेशन को स्टैन किया था उनको भी कैंसिल कर दिया। और कोई कोई आपसू लीडर ऐसे हुआ इशू को बेचा होगा, कोई कोई आपसू लीडर बेचा होगा, उसका नाम को बोलिए। कोई भी रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी न्यूज़ एंकर होने से आप ऐसे स्टेटमेंट नहीं देना है कि जहाँ मैं कम्युनल रोहित हो। हम लोग आज एटलीस्ट किया तो मेन मुद्दा में तो आया, आप लोग उसको देखिए। हमारा जो ये टीचिंग फैकल्टी का जो एडवर्टाइजमेंट को लेके आज जो इंटरव्यू था उसका जो है आज हम लोगों ने जाके कैंसिल करवा दिया। और वीसी जो है हम लोग को मिलने आ गया, तो उनके बाद हमारा एक लॉन्ग डिबेट डिस्कशन, और हमारा तरफ से तो हमने कुछ नहीं अपना बस पॉइंट्स को रखा और हम लोगों ने जो इंसिस्ट किया है इस पर डिमांड, तो उनको हर एक डिमांड को जो है वीसी ने माना। तो रेजोल्यूशन को मैं आप लोग को बता दूँ थ्रू आपका मीडिया का जरिए। A minute of the student body led by APSU and ANSU with the university administration was held on 12 September 2022 at 11 a.m. at VC Secretariat, Rajiv Gandhi University, Rono Hills, Doimukh. Attendance of meeting is appended in a separate sheet. After threadbare discussion by the university administration and university representatives of students' bodies, following resolutions were taken in the meeting. Since the students' body led by APSU has raised objection over the reservation in the recruitment of faculty position, it was decided to halt the ongoing recruitment process for time being. Therefore, the scheduled interview starting 12 September 22 for various faculty positions is hereby stand cancelled till further order. The analogy on reservation policy in different universities shall be collected at the earliest possible to resolve the vexed issue and to start the process of recruitment. In this regard, a committee comprising of university officials and representatives from the student body shall be constituted to study and examine the various issues raised by the student bodies by drawing analogy from the central universities in the northeastern states. The committee shall deliberate on the matter in detail and submit the report within a period of 2 months. As per the representation by RGURSF regarding the new PhD Ordinance 2020 and consideration of scholars admitted prior to 2020, the university administration shall examine the matter and modify or rectify the same. A committee shall be constituted which shall ensure adequate representation of faculty members from APST. A representation is also received from the students' body regarding the issue of ICAR affiliation by students pursuing various courses in agricultural sciences. The matter shall be thoroughly examined and appropriate steps shall be taken for the benefit of APST students as per rule. As there were no other item left for the discussion, meeting ended with a vote of thanks by the register RGU. तो ये रेजुलेशन बन के निकला और हमारा जितना भी डिमांड्स है स्पेशली आज सवेरे का जो हम लोग टीचर रिक्रूटमेंट को लेके जो हम लोग जो है कैंसिलेशन को स्टैन किया था उनको भी कैंसिल कर दिया। और हमारा जो ग्रेवेंसेस है हर एक ग्रेवेंसेस जो वाइस चांसलर आरजू को हमने प्लेस किया सारे APSU और ANSU का जो है हम लोग का उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। नहीं, प्रीवियसली प्रेसिडेंट APSU ने ब्रीफ किया इशू को, जो इशू का क्रक्स तो था। आज जाके हम लोग का दो ही इम्पोर्टेंट इशू था, ये जो रिक्रूटमेंट ऑफ एसोसिएट प्रोफेसर राजीव गांधी यूनिवर्सिटी में हो रहा था, जो रिक्रूटमेंट पॉलिसी जो आरआर जो है डिफेक्ट है माने हम लोग के इंडिजिनियस पीपल ऑफ अरुणाचल प्रदेश के लिए है। तो उसमें कोई अरुणाचल APST अरुणाचल प्रदेश शेड्यूल ट्राइब उसके लिए कोई रिजर्वेशन नहीं था, क्योंकि 91 पोस्ट में आपका 7 जो रिजर्वेशन रखा है वो भी ऑल इंडिया ST कैटेगरी के लिए। तो इसके लिए आज हम लोग APSU का इन द एजिस ऑफ APSU का साथ मिलके हम लोग ये पॉलिसी को हम लोग ये फाइट करने के लिए आया। और विद डेट आज वाइस चांसलर ने हम लोग को जैसे हम लोग अप्रोच किया वो आके एक ये वी हैड यू नो माइनस ऑफ मीटिंग, वो माइनस ऑफ मीटिंग में ड्रॉ हुआ और रेजोल्यूशन आप लोग को अभी मिल जाएगा, यही है। और दूसरा आने वाला दिन में भी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन APSU जब जब अच्छा इशू उठाता है, जब जब ANSU जब जब अच्छा इशू उठाता है, जॉइंटली फाइट करना चाहिए हमेशा फॉर द इंटरेस्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश, यही है। तो अभी 2 महीने का समय है, तो उसमें अगर आपका डिमांड जो है कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि फुलफिल नहीं हो रहा है तो आप क्या करेंगे?
ऐसे तो देखो ये माने ऐसे होगा, ये लीडरशिप का बात है, ये सो पार हम खुद को जानते हैं और सो पार हम अंदर लीडरशिप ऑफ बताना दोजी और रितम तालीफ को जानता है, ये दोनों तो अपना इशू ओरिएंटेड है। और ये अगर नहीं होता है बोलने से ये जोक ऑफ द ईयर होगा, क्योंकि ऐसे ये ऐसे कोई इशू है जो नहीं कर पाएगा। और हम लोग आंसू आपसू जो पीपल्स मैंडेट जो स्टूडेंट मैंडेट करके आया है, वो पीपल्स इंटरेस्ट के लिए अरुणाचल के लिए ही काम करने आया है। और इसलिए पर्स ब्रीफिंग में हम लोग बहुत नेगेटिव बात नहीं करता है। हम लोग आज बोला है कि बीसी को हम लोग वही रिक्वेस्ट किया है कि इट हैज़ टू गो थ्रू वाइस चांसलर राजीव गांधी यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रार का थ्रो से होना, उनका थ्रो से होगा, उन को हम लोग काम करवाना है। जो आंसू आपसू डायरेक्ट जाके तो नहीं कर सकता है। और जितना भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जितना भी जो पॉलिसी होता है स्टेट के लिए, जो पॉलिसी होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, जो पॉलिसी हम लोग स्टडी करेगा, अगर आप लोग भी जानता है बोलने से पॉलिसी को लेके, उसको हम इन राइटिंग फॉर्म में हम उनको रिटर्न फॉर्म में देना है कि, और प्लस स्टेट गवर्नमेंट को भी हम लोग ये करना है कि ये इशू को रिजोल्व कर दो। ये ज़्यादा कोई हार्ड एंड फास्ट वाला इशू नहीं, रिजोल्व हो जाएगा मेरे हिसाब से। सर कुछ समय पहले जो एक नमसाई का रिपोर्टर ने कहा कि ये जस्ट ये हम लोग का जो निसिर का एक वो भाषा होता है पुराना वाला जो, तो उसको मतलब यूज़ किया है, तो अब उसका रिगार्ड में क्या यूज़ करें, तपला वर्ड जो पहले बहुत पहले हम लोग का बैन कर चुका, रिपोर्टर ने एक नाम लिखे निसिर तपला लोग बोल के, तो उसका रिगार्ड में हम लोग का एक ऐसे अपने से ये जो स्टूडेंट यूनियन का, तो आप क्या करें प्रेसिडेंट? नहीं, उसके लिए हम लोग हुई है द प्रेस माने कॉन्फ्रेंस, और उसमें हम लोग का ये था कि आपको डिटेल में बता देगा, दफला वर्ड जो इरोनेसली दफला वर्ड एक्चुअली इट इज ए मिसनोमर वर्ड्स, इट डजंट हैव यू नो मिसनोमर्स माने जो इन प्लेस ऑफ निसी का जगह में इरोनेसली उन 1950 में जब शेड्यूल ट्राइब लिस्टिंग किया था, इरोनेसली दफला वर्ड को डाला था। बट देन उस टाइम में आके उसको इस चीज़ को हम लोग ये करने के लिए डिग्निटी का टू गेट बैक द नेम ऑफ निशी हम लोग फाइट किया, फाइट करके आफ्टर 5 decades का बाद 2008 में हम लोग को रीअमेंड किया है। अभी अरुणाचल में ऐसे बहुत सा ट्राइब है कि जब 1950 में जो शेड्यूल ट्राइब लिस्टिंग हो रहा था, बहुत सा गलत लिखा है, जैसे कि नोकते वांचो तंगसा उसको एनी ट्राइब करके रखा है, इसका बाद आदि को अबर बोल के रखा था, गालो को गालोंग बोल के रखा था, मोम्पा को मोम्बावर बोल के रखा था। ये सब मिसनोमर वर्ड्स है, क्योंकि उस टाइम में सही से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इनपुट्स देने वाला किसी का नॉलेज नहीं था, क्योंकि हम लोग एक प्रोटेक्टेड लैंड और बहुत ये वाला एजुकेटेड आदमी नहीं था। तो इसको धीरे से ये करने का बाद 2008 में हम लोग रीअमेंड किया, और इसलिए दपला वर्ड को हम लोग डेरोगेटिव इसलिए मानते हैं, इसका कोई मीनिंग नहीं है। दपला वर्ड बोलने से गूगल में जाके देखने से दपला का यही मतलब होता है कि प्रिमिटिव पीपल्स ऑफ हिमालयन रीजन असम, तो इसलिए हम इसको ये डिफाइन करते हैं कि प्रिमिटिव पीपल ऑफ हिमालयन रेंज रीजन असम बोलने से एवरी अरुणाचली इज दपला। और ये वर्ड को हम लोग को कहीं ना कहीं असामिस और ये में ये ने दिया आपका ये में ब्रिटिशर्स ने दिया, तो ये इसको डेरोगेटिव टर्म्स है। इसलिए हम लोग बोलता है कि अरुणाचल प्रदेश में कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को निसी अरुणाचल में ये भी एक फैक्ट है कि बहुत सारा मशरूमिंग माने सोशल सेंक्शन नहीं होने वाला ऑर्गेनाइजेशन अरुणाचल में बहुत है, जो सरकार का खिलाफ कोई मिनिस्टर का खिलाफ बोलते हैं, आप उसको बोलने से वो ऑर्गेनाइजेशन को बोलिए, वो लीडर का नाम को बोलिए, किंतु आप कोई एक गलती करते हैं दो हम लोग का कम्युनिटी से होने से ड्रेग मत कीजिए। कोई भी रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी न्यूज़ एंकर होने से आप ऐसे स्टेटमेंट नहीं देना है कि जहाँ मैं कम्युनल रोहित हो, उनका सबका ड्यूटी होता है कि टू हार्मोनाइज द पीपल ऑफ अरुणाचल प्रदेश इन द सेंस ऑफ ब्रदर एंड सिस्टर, यही है हम लोग का। और हम लोग इसका अभी जो है लेटेस्ट अपडेट ये है कि अभी हम लोग को इसका हम लोग को तार तहार को भी हम लोग बोला था, तार तहार जो है कि अरुणाचल अगेंस्ट करप्शन, अभी यहाँ में मेरा आपसू प्रेसिडेंट भी बैठा हुआ है कि इशू को क्या करना है नहीं करना है आंसू या आपसू से नहीं पूछा है, इशू को रिजोल्व नहीं कर पाया, तेजपुर से आके वापिस में ऑडियो क्लिप में कहीं बोला है कि आंसू और आपसू बेचता है बोला इशू को, तो हम लोग तो वही बोला है आंसू और आपसू कौन सा लीडर बेचा है, कोई आपसू लीडर ऐसे हुआ इशू को बेचा होगा, कोई आंसू लीडर बेचा होगा, उसका नाम को बोलिए, कॉमन आपसू आंसू को मत बोलिए, क्योंकि ये आंसू और आपसू बहुत कुछ किया है। इसलिए हम लोग तार तहार को भी हम लोग एपोलॉजी मांगा है, अभी इन प्रिंसिपल हम लोग को अभी ये खबर मिल रहा है कि एपोलॉजी दोनों का रेडी हो गया, तो एपोलॉजी को हम लोग स्क्रूटनी करेगा, वो एक्सेप्ट करने लायक है कि नहीं, उसका राइट सब कैसे है, ये है। और इसलिए हम अभी आपका सवाल को हम इसलिए एंड कर रहे हैं कि उसको हम लोग को ये भी नहीं कि आंसू है ओल्ड निसी स्टूडेंट्स यूनियन है बोल के किसी को एपोलॉजी हम लोग को सीख करके हम लोग को सुपीरियरिटी दिखाने का हम लोग का कोई इंटरेस्ट नहीं है, किंतु हम लोग का ये मैसेज है कि चाहे आंसू होने से भी, चाहे आपसू होने से भी, चाहे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होने से, इस तरह का
ऐसे कोई डिस्क्रिमिनेशन वर्ड कोई भी अरुणाचल का पिलो अरुणाचली को मैसेज नहीं देना, यही था। दर्दन सर, आज आप लोग का प्रोटेस्ट को लेके वीसी ने बोल रहा था कि आज का इलीगल है, उसको कोई एडवांस में नोटिस नहीं दिया गया है, क्या ये इलीगल है? आप लोग क्या इलीगल प्रोटेस्ट किया था? आप मान के चले, हाँ इलीगल है तो इलीगल है। अगर पोर द कोर्स ऑफ, हम पहले भी बोला है, पोर द कोर्स ऑफ अरुणाचल प्रदेश, पोर द इंटरेस्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश, अगर आंसू आपसू इलीगल करना है तो करते रहेगा, ये फर्स्ट स्टेप होगा इलीगल, और ज़्यादा इलीगल चीज़ करेगा। अगर लीगलिटी में कोई स्कोप नहीं है बोलने से, तो इसलिए बोला है हम लोग इलीगल करना था आज, किंतु वी हैड अ मीटिंग विद वाइस चांसलर, उसको लीगलाइज फॉर्म में हम लोग डिस्कस किया, वो रेडी है। अगर कोई भी सरकार, कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन, कोई भी यहाँ में PSU सेक्टर जो आंसू और आपसू का बात को नहीं सुनेगा, लीगलिटी में हम लोग सुंदर से रिप्रेजेंटेशन देगा, रिप्रेंडम देगा, नहीं मानेगा बोलने से, हम लोग इलीगल वे को भी अडोप्ट करेगा फॉर द इंटरेस्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश, यही है। जी सर, वो बोल रहे थे कि अगर आप इन्फॉर्म करके आते भी तो आज जैसे सोल्यूशन हुआ है वही होना था, बोल रहा था। नहीं, इन्फॉर्म करो मत करो, हम लोग का मेन मुद्दा क्या है, चीज़ को रिजोल्व करना था। अगर सिस्टम में जाने से क्या पता नहीं भी होना था होगा, हम लोग अभी इसको, हम लोग वेस्ट को नहीं देखना है, कौन सा वे से कर रहा है, कौन सा तरीका से कर रहा है, हम लोग मेन मुद्दा ये करना है कि अपना काम, अपना मॉडलिटीज, अपना काम करने का तरीका होता है, इसको करके आज कैसे कीप इन एवेंस 91 फोर्स को, अभी जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस आज जो वॉक इन इंटरव्यू होना था वो कीप इन एवेंस होगा, हो गया फॉर द मैंने विद द इंटरवेंशन ऑफ आंसू और आपसू। अगर ये किसके लिए कर रहा है ये तो हम लोग कोई डिफाइन नहीं, सब जो PhD होल्डर से नेट स्लेट क्लियर करके रखा है उन अनएम्प्लॉयमेंट के लिए कर रहा है, तो उसको लेट अस नॉट सी कि हम लोग का करने का तरीको आप लोग मत देखिए, हम लोग आज एटलीस्ट किया तो मेन मुद्दा में तो आया, आप लोग उसको देखिए।